Assalamu alaikum little kids, a very good morning. We will start our day with the name of Allah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज हम पहले इंग्लिश की रीडिंग करेंगे। फिजेंट इंग्लिश पेज नंबर 25 एंड आवर टॉपिक इज़ ई। आप लोग मैचिंग करेंगे यहाँ पर, मैच कलर एंड ट्रेस। ओके, ई से स्टार्ट होने वाली पिक्चर को आपने मैचिंग करना है, कलर करना है इंक पॉट में, और ई पर ट्रेसिंग करनी है। और हेयर वी हैव रीड, ट्रेस, कलर, सर्कल। ई इग्लू, ई इंक पॉट, ई इंच स्टेप। और यहाँ पे एक्टिविटी है, इन दोनों ऑब्जेक्ट्स में से जो भी चीज़ ई से स्टार्ट होती है उसको आपने सर्कल करना है। ओके, सो हेयर ई इग्लू, ई इंच स्टेप, ए इंक पॉट। ओके बच्चों, आप अपना वर्क करें और उसकी वीडियो बनाकर हमें जी सूट पर सेंड करें। अल्लाह हाफिज़।